हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल टेक साइंस। माय नेम इज जिशान। आज के लेक्चर नंबर 3 में चैप्टर 8 के हमने डिस्कस करना है इफेक्ट ऑफ वेरिएशन ऑफ प्रेशर, डेंसिटी एंड टेम्परेचर ऑन स्पीड ऑफ साउंड। कि स्पीड ऑफ साउंड पर इन तीन चीज़ों का क्या असर पड़ता है। डियर स्टूडेंट्स, स्पीड ऑफ साउंड का जो फार्मूला है वो है हमारे पास v इज इक्वल टू स्क्वायर रूट गैमा p डिवाइडेड बाय डेंसिटी। इक्वेशन नंबर 1, अगर प्रेशर इंक्रीज हो या प्रेशर डिक्रीज हो, लेट्स सपोज हमारे पास फर्स्ट केस है, हमने स्टूडेंट्स प्रेशर को इंक्रीज करके P से बढ़ाकर क्या कर दिया है 2P। आपको पता है कि जो प्रेशर है उसका डायरेक्ट रिलेशन होता है डेंसिटी के साथ। अगर आप प्रेशर को बढ़ाओगे तो डेंसिटी भी बढ़ेगी, तो डेंसिटी ने भी 2 टाइम्स इंक्रीज हो जाना है। तो डियर स्टूडेंट्स, जब प्रेशर को हमने 2 टाइम्स किया तो डेंसिटी भी हमारे पास 2 टाइम्स होगी, तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास दोबारा जो रिलेशन है वो हो जाएगा गैमा P डिवाइडेड बाय डेंसिटी। सेम इट इज, अगर हम प्रेशर को कम करते हैं, प्रेशर को कम करके मैंने हाफ कर दिया है, 0.5 P कर दिया है, तो डेंसिटी भी हमारे पास हाफ होकर 0.5 रो हो जाएगी। देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास ये कुछ इस तरीके का फार्मूला बन जाता है, तो 0.5 से ये वाला 0.5 कैंसिल हो जाएगा, तो जो रिलेशन आएगा वो कुछ ऐसा होगा, गैमा P डिवाइडेड बाय डेंसिटी। तो यहाँ से कंक्लूड हुआ कि चेंज इन प्रेशर का नो इफेक्ट होता है ऑन स्पीड ऑफ साउंड, नो इफेक्ट ऑन स्पीड ऑफ साउंड। आगे चलते हैं स्टूडेंट। अब है हमारे पास प्रेशर के बाद नेक्स्ट थिंग डेंसिटी। अब अगर हम प्रेशर को थोड़ी देर के लिए कांस्टेंट कंसीडर कर लें तो प्रेशर का जो रिलेशन है डेंसिटी के साथ वो कुछ इस तरीके से है। अगर डेंसिटी ज़्यादा होगी तो स्पीड कम होगी। हाइड्रोजन और अगर कंपैरिजन करूं मैं किस चीज़ का, ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन से 16 गुना ज़्यादा भारी गैस है, उसकी डेंसिटी ज़्यादा है। तो हमारे पास जो ऑक्सीजन है उसकी डेंसिटी ज़्यादा है तो ऑक्सीजन की स्पीड कम होगी। सेम इट इज़, हाइड्रोजन की जो डेंसिटी है वो कम है तो उसकी स्पीड ज़्यादा होगी। रफ एस्टिमेशन में हमारे पास क्योंकि 1 और 16 का डिफरेंस आ रहा है, तो जो स्पीड है हमारे पास हाइड्रोजन की वो अप्रोक्सीमेटली 4 टाइम्स ज़्यादा होगी एज कंपैरिजन टू ऑक्सीजन। तो डेंसिटी में कैसा हमारे पास रिलेशन है, इन्वर्स का रिलेशन है, किसके साथ, स्पीड के साथ। डेंसिटी ज़्यादा तो स्पीड कम, डेंसिटी कम तो स्पीड ज़्यादा। हाइड्रोजन की 4 टाइम्स स्पीड ज़्यादा है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन। अब चलते हैं हम इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की तरफ कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होता है। डियर स्टूडेंट, इसको कैलकुलेशन की मदद से मैं आपको समझाता हूँ। अगर हमारे पास जो टेम्परेचर है वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड है तो हमारे पास कुछ फार्मूला ऐसा हो जाएगा, V0 इज इक्वल टू स्क्वायर रूट डेल P डिवाइडेड बाय रो नॉट। अगर हमारे पास टेम्परेचर जो है वो T डिग्री सेंटीग्रेड हो, यहाँ पे टेम्परेचर क्या था स्टूडेंट्स, 0 डिग्री सेंटीग्रेड, यहाँ पे टेम्परेचर क्या है T डिग्री सेंटीग्रेड, तो VT इज इक्वल टू स्क्वायर रूट गैमा P डिवाइडेड बाय रो T। इट इज इक्वेशन नंबर 1, इट इज इक्वेशन नंबर 2। सो 1 डिवाइडेड बाय 2, हमने 1 को किस पर डिवाइड करना है, 2 पर डिवाइड करना है। सो VT डिवाइडेड बाय V0 इज इक्वल टू, डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा गैमा P डिवाइडेड बाय रो T डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट गैमा P डिवाइडेड बाय रो नॉट। अब गैमा P से हमारे पास जो गैमा P है उसने स्टूडेंट्स कैंसिल हो जाना है, इसलिए इसके साथ क्या हो जाना है, कैंसिल हो जाना है। जब ये कैंसिल होगा तो हमारे पास रिलेशन कुछ इस तरीके का बन जाएगा स्टूडेंट्स, VT डिवाइडेड बाय V0 इज इक्वल टू स्क्वायर रूट। अब देखिए डिवाइड का डिवाइड ऊपर चला जाता है तो ये हो जाएगा हमारे पास रो नॉट डिवाइडेड बाय रो T। इट इज इक्वेशन नंबर 3, इट इज इक्वेशन नंबर 3। अब स्टूडेंट हम चलते हैं हमारे पास कि ये स्पीड्स हैं, ये टेम्परेचर T के ऊपर और 0 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर, ये हमारे पास डेंसिटी है 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे और T डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो किस टाइप का हमारे पास फैक्टर बनता है। अब देखिए जरा, हम चार्ल्स एब्सोल्यूट जीरो कैलकुलेशन जो है वॉल्यूम की उसको यूज कर लेते हैं। अब स्टूडेंट्स देखें, वॉल्यूम को शो करने के लिए मैंने V को बेंड किया है, तो जब मैं V को बेंड करूं आप समझ जाइएगा वॉल्यूम है, तो VT इज इक्वल टू V0 इंटू 1 प्लस T डिवाइडेड बाय 273।
वॉल्यूम किस चीज़ के इक्वल होता है? वॉल्यूम इक्वल होता है मैस डिवाइडेड बाय डेंसिटी के। तो देन स्टूडेंट्स हमारे पास मैस डिवाइडेड बाय डेंसिटी एट टेम्परेचर T, मैस डिवाइडेड बाय डेंसिटी एट टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड 1 प्लस T डिवाइडेड बाय 273, m से m कैंसिल हुआ, रो नॉट इज इक्वल टू रो टी इंटू 1 प्लस टी डिवाइडेड बाय 273। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात समझ आया होगी। अब देखिए हमारे पास इस रिलेशन में आपको नजर आ रहा है रो नॉट, ये इक्वेशन नंबर 3 है, हमने इसको यूज कर लिया इक्वेशन नंबर 4 के तौर पे, तो हम पुट कर देते हैं 4 को 3 में, पुट 4 इन 3, हमने 4 को किस में पुट कर दिया स्टूडेंट? 3 में पुट कर दिया। देन वी टी डिवाइडेड बाय वी नॉट इज इक्वल टू स्क्वायर रूट। स्टूडेंट्स वी ये रो नॉट है, इस इक्वेशन 3 में क्या है? रो नॉट। तो रो नॉट किसके इक्वल है? रो टी इंटू 1 प्लस टी डिवाइडेड बाय 273 डिवाइडेड बाय रो टी। हमने इस रो नोट की जगह पर इस रो नोट की ये वाली वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी, तो रो टी से रो टी कैंसिल हुआ, तो वी टी डिवाइडेड बाय वी नॉट इज इक्वल टू 1 प्लस टी डिवाइडेड बाय 273। हमने इसका क्या ले लेना है? स्क्वायर रूट। तो स्क्वायर रूट किस चीज़ के इक्वल होता है स्टूडेंट्स? 1/2 के इक्वल होता है। अब इस फार्मूला को हम एक्सपेंड करते हैं बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन। यहाँ पे मैं थोड़ा सा लिख भी देता हूँ, 1 प्लस एक्स हैज़ पावर n इज इक्वल टू 1 प्लस एन एक्स प्लस सो ऑन। तो सो ऑन निग्लिजिबल टर्म्स होती हैं। देन वी टी डिवाइडेड बाय वी नॉट इज इक्वल टू 1 प्लस पावर 1/2 हुआ, उसके साथ आ जाएगा t डिवाइडेड बाय 273 प्लस निग्लिजिबल टर्म्स, निग्लिजिबल टर्म्स। स्टूडेंट्स दीज आर निग्लिजिबल टर्म्स। अब ये जो टर्म्स हैं निग्लिजिबल हैं तो हम इनको नहीं लिखते। तो मजीद कैलकुलेशन को जब आप सोल्व करोगे तो कुछ इस टाइप की हमारे पास कैलकुलेशंस होंगी। वी टी डिवाइडेड बाय वी नॉट इज इक्वल टू 1 प्लस, देखिए स्टूडेंट जब 5732 से मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास रिलेशन कुछ ऐसा आ जाएगा 546, वी नॉट ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो वी टी इज इक्वल टू वी नॉट प्लस वी नॉट टी डिवाइडेड बाय 546। आपको पता है जो स्पीड ऑफ साउंड है 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो 332 मीटर्स पर सेकंड के इक्वल होती है। तो हमने वी नॉट की जगह पर वैल्यूज को पुट करना है, तो वी नॉट प्लस 332 डिवाइडेड बाय 546 मल्टीप्लाई टी। तो मजीद जब आप कैलकुलेशन स्टूडेंट परफॉर्म करेंगे तो रिलेशन कुछ ऐसा आ जाएगा वी नॉट प्लस 0.61 टी। ये हमारे पास एक रिलेशन आया जो हमें बताता है कि टेम्परेचर चेंज के साथ स्पीड क्या होगी। हमने सिर्फ टेम्परेचर की वैल्यू को यहाँ पर स्टूडेंट पुट करना है और उसके अंदर 332 वी नॉट की वैल्यू को पुट करना है, तो हमें पता चल जाएगा कि उस टेम्परेचर पे कितना स्पीड साउंड की हो सकती है। डियर स्टूडेंट, इट वाज ऑल अबाउट थर्ड लेक्चर ऑफ चैप्टर नंबर 8 फर्स्ट ईयर फिजिक्स। आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, लेक्चर को नोट कर लीजिएगा। तब तक अपने चैनल का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।